वीडियो में हम उपवास के बारे में बताने जा रहे हैं। अगर वर्तमान समय में इंसान ये सोच रहा है कि मैं भूखा रहकर मेरे शरीर को कष्ट देकर भगवान को प्रसन्न कर सकता हूं, तो ये उसकी बहुत बड़ी भूल है। देखिए साधु दर्शकों, हमारे महर्षि ऋषि मुनियों ने इसका बहुत अच्छा वैज्ञानिक दृष्टिकोण बताया उपवास के बारे में। उन्होंने बताया था कि उपवास करने से जो आपकी नकारात्मक ऊर्जा, नेगेटिव एनर्जी जैसे काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये खत्म हो जाती है, नियंत्रण में आ जाती है। और सकारात्मक ऊर्जा जो पॉजिटिव ऊर्जा है, जैसे करुणा, दया, प्रेम, धर्म की जागृति हो जाती है। और हमारी यौगिक साइंस अष्टांग योग के अनुसार हमारा शरीर 5 कोषों में विभाजित होता है। पहला अन्न में, और दूसरा प्राण में, तीसरा मनोन में, चौथा आपका विज्ञान में, पांचवा आनंद में। जब हम प्राणायाम करते हैं उपवास के समय, तो हमारी जो ऊर्जा है वो आनंद में आ जाती है, जिससे हमें आनंद में और बहुत अच्छी ताकत और शक्ति प्राप्त होती है। धन्यवाद।